आज हम सीखने जा रहे हैं सिम ट्रे और मेमोरी ट्रे को कैसे निकालना है और जोड़ना है। दोनों ट्रे को निकालने की विधि समान है। सर्वप्रथम जहां हमें सोल्डरिंग करना है वहां पर फ्लक्स लगाएं। उसके बाद हॉट एयर गन और ट्वीजर की मदद से ट्रे को अलग कर सकते हैं। अलग करने के बाद सिम ट्रे के ट्रैक पर फ्लक्स लगाकर उसे साफ करें। जो सिम ट्रे हमने निकाला है उसे 6 जगह पर सोल्डरिंग है। ट्रे को बराबर वही प्रिंटिंग पर रखकर ठीक से सोल्डरिंग करना है। इसी प्रकार सिम ट्रे को बदल लिया। इसी प्रकार हम मेमोरी ट्रे को भी बदल सकते हैं। मेमोरी ट्रे में हम मेमोरी कार्ड बिठाते हैं। सबसे पहले ट्रे के ट्रैक पर फ्लक्स लगाएं और हॉट एयर गन व ट्वीजर की मदद से मेमोरी ट्रे को अलग करें। मेमोरी ट्रे को निकालने के बाद उसके ट्रैक को साफ करें। मेमोरी ट्रे को फिर से बिठाने के लिए उसे ट्रैक से मैच करें और उसे ठीक से सोल्डरिंग करें। अब पिछले हिस्से में सोल्डरिंग करें। इसी प्रकार आपने मेमोरी ट्रे को निकालने और जोड़ने की प्रक्रिया पूरी कर दी। हेडफोन कनेक्टर। आज हम हेडफोन कनेक्टर निकालकर कैसे बिठाया जाता है वो सीखेंगे। साधारण तो सभी मोबाइल के हेडफोन कनेक्टर समान होते हैं। सबसे पहले हेडफोन कनेक्टर के ट्रैक पर फ्लक्स लगाएं और उसे हॉट एयर गन व ट्वीजर की मदद से निकाल लें। इस प्रकार हेडफोन कनेक्टर निकालना है। बाद में ट्रैक को फ्लक्स लगा के साफ करें। अब हॉट एयर गन और ट्वीजर की सहायता से बोर्ड पर छेद बनाएं। अब हमें हेडफोन कनेक्टर को उस छेद पर फिट करना है। और सोल्डरिंग गन और वायर की मदद से उसे सोल्डरिंग करना है।
बैटरी कनेक्टर। ये मोबाइल का बैटरी कनेक्टर है। सबसे पहले ट्रैक पर फ्लक्स लगाकर हॉट एयर गन की मदद से उसे निकालेंगे। उसके बाद ट्रैक पर फ्लक्स लगा के उसे साफ करें और फिर से बैटरी कनेक्टर सोल्डरिंग करके जोड़ दें। इसी प्रकार हमने बैटरी कनेक्टर जोड़ दिया।